नमस्कार दोस्तों। एक बड़ी खबर आ रही है वडोदरा से। सोमवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके स्पेनिश समकक्ष पेड्रो सांचेज वडोदरा में टाटा एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन करेंगे। यह भारत का पहला सैन्य विमान निर्माण केंद्र होगा, जो गुजरात के वडोदरा में खुलने जा रहा है। टाटा एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स में C-295 मिलिट्री एयरक्राफ्ट का निर्माण किया जाएगा। C-295 कार्यक्रम के तहत कुल 56 विमानों का निर्माण होगा, जिनमें से 40 भारत में ही असेंबल किए जाएंगे। ये कदम भारत के रक्षा क्षेत्र में एक नई क्रांति लाने वाला है। तैयार हो जाइए इस ऐतिहासिक पल के लिए। धन्यवाद। और ऐसी ही ताज़ा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।